आज मैं आप लोगों के साथ एक वेट लॉस रोटी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए मैंने पतंजलि का मल्टीग्रेन आटा ले लिया है। गर्म पानी डालकर हम इस आटे को गूंथ लेंगे। सॉफ्ट डो तैयार करना है। आधे घंटे के लिए इसे ढककर रख दें। आधे घंटे बाद इसे एक और बार गूंथ लेना है। छोटा छोटा पोर्शन लेकर हम लोई बना लेंगे। एक प्लेट में सूखा आटा रखें। इस लोई को आटे में लपेट कर पतली सी रोटी बेल लेनी है। अब तवे पर तैयार रोटी को डाल दें। दोनों तरफ से इसे सेक लें और मैंने इसे आग में डालकर फिर से पका लिया था। आप चाहें तो इसे तवे पर ही फैला सकते हैं। ऊपर से घी डालकर हम इसे सर्व कर लेंगे। तैयार है वेट लॉस रोटी। थैंक यू।